हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल बाइक रिव्यू। इस वीडियो में देख सकते हैं पैशन प्रो येलो कलर में BS6 पैशन प्रो देख सकते हैं। फुल लुक येलो कलर में बाइक और भी शानदार हो गया BS6 में। और इसमें आप लोगों को 130cc का इंजन मिलता है, वाईकूल 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर। और इसमें आप लोगों को गियर पैटर्न 4 स्पीड गियर पैटर्न मिलता है और ये FI के साथ आता है। मिलता है आगे ट्यूबलेस टायर के साथ आता है ये बाइक। 80/100 का ट्यूबलेस टायर मिलता है इस बाइक में आप लोगों को 18 इंच एलआर के साथ। और ये बाइक आप BS6 में देख सकते हैं, ऑक्सीजन सेंसर और साइलेंसर में कैथोडिक कन्वर्टर देख सकते हैं। इंजन में आप लोगों को ऑयल फिल्टर देखने को मिलता है BS6 में। और इंजन का सेंसर देख सकते हैं, ये आपकी ऑयल इंजेक्टर हो गया है BS6 में। साइलेंसर का डिजाइन देख सकते हैं। साइड कवर में आप लोगों को i3s और FI का स्टिकरिंग और इस साइड आप लोगों को हीरो का स्टिकरिंग। और पीछे का टायर आप लोगों को सेम मिलता है 80/100 का। और इसमें आप लोगों को 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है आगे पीछे दोनों। डिस्क वेरिएंट भी आता है ये बाइक। और पीछे का टेल लाइट देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा है टेल लाइट। ऊपर में हीरो का स्टिकरिंग देख सकते हैं। पैशन प्रो BS6 और इसमें आप लोगों को क्लियरेंस टर्न इंडिकेटर मिलता है। इंडिकेटर का लुक देख सकते हैं। देख सकते हैं आप लोग, बहुत ही लंबा सीट दिया गया इसमें। और ये बाइक IBS ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आता है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम। इसमें आप लोगों को 2 तार देखने को मिलता है आगे को। तो पीछे का ब्रेक अप्लाई करने से आगे का ब्रेक भी अप्लाई होता है। BS6 और इसमें आप लोगों को डिजिटल प्लस एनालॉग कंसोल देखने को मिलता है। इसमें आप लोगों को मीटर में देखने को मिलता है फेस स्विच। पैशन प्रो BS6
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल में इसी तरह का वीडियो बनाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए।